वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है आपका? ठीक ठाक है? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। आज मैं आपको एक चीज़ दिखाने लगा हूँ। ये मेरी टिकट है। आज मैं मैच देखने जा रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान इंग्लैंड का मैच और इंशाल्लाह हम उनको जिता के आएंगे। और अब मैं तैयारी में अभी मैं नहा धो के बस फ्रेश होके जाऊंगा आराम से, सोना सुथरा बन के भाई, लोशे पोशे करके लगो के परफ्यूम शर्फ्यूम। इंशाल्लाह आपको मैं नहा के दोबारा इंशाल्लाह कॉन्टैक्ट करता हूँ। ओके जी, अल्लाह हाफिज़। लो जी, मैं पार्किंग में पहुंच गया हूँ। बड़ी मुश्किल से पार्किंग मिली है। अब मैच हमारा स्टार्ट होने वाला है इंशाल्लाह 7:30 बजे मैच है। और भाई बाजा मेरे पास ही है, बाजा मैं साथ लेके आ गया हूँ, ठीक है ना। और मुझे पता नहीं क्यों लगता है कि इन्होंने ना उनको थोड़ी सी इज्जत देनी है। ये वाला मैच ना उन्होंने जिताना ही जिताना है उनको ना। अगर वो जिताएंगे ये वाला मैच तो भाई वो उनके साथ फाइनल खेलेंगे ना। मुझे ऐसा ही लग रहा है कि भाई ये सारा सीन होना है। और आप साहब लोग इतना डैश है, मेरे पीछे पार्किंग देखें आप। ये कहने का नाम है कि हमीद लतीफ़ की पार्किंग है, असल पार्किंग ही सारी वही है। इन्होंने भी इतने पैसे काट दिए, 50 रुपये पर पार्किंगें काट दी हैं यार। बंदा क्या करे, कहाँ जाए। फिलहाल मैं वेट कर रहा हूँ अपने दूसरे दोस्तों का कि क्या करना है क्या नहीं करना। तो कब आना है वो आ रहे हैं, उनको मैंने फ़ोन किया, कहते आते हैं। हमने कहा इकट्ठे इनके स्टेडियम में जाते हैं, मज़ा आएगा, एंजॉय करेंगे। मैं आपको अपना बाजा तो दिखाऊँ ज़रा। अब ये मेरा बाजा है, साजी बाजा चेक करो मेरा, मज़े का रहा। बाज नहीं रहा दोबारा कर, कोई नहीं बाज रहा। कोई बात नहीं, बेइज्जती हो रही है, कोई मसला नहीं है, वो तो बाज ही जाएगा। तो इंशाल्लाह लेट्स सी, देखते हैं आगे जाके क्या बनता है क्या नहीं बनता। लेकिन मुझे क्यों लगता है कि इन्होंने थोड़ी सी उनको रिस्पेक्ट देनी है, लाजमी बात है। 17 साल बाद आए हैं तो थोड़ी सी तो रिस्पेक्ट बनती है ना। तो इंशाल्लाह देखते हैं, अल्लाह करे। हम तो उनको जितवाने के जा रहे हैं, अपनी टीम को सपोर्ट करते रहेंगे। बाकी मैं अपने दोस्तों से मिलवाता हूँ आपको थोड़ी देर में, वो आ रहे हैं। अच्छा, जो उमर भाई यार थे, मैं आपको बताया था, ये मेरे उमर भाई यही आ रहे हैं। उमर भाई आप बताएं आज का मैच है कैसा होने वाला है, आप मतलब कैसा पैशन रखते हैं और क्या सोच रहे हैं इसके बारे में, कैसा होगा? अच्छा मैच होगा, फाइटिंग मैच होगा। फाइटिंग मैच होगा। अगर मुझे तो ऐसे लगता है कि भाई इन्होंने घोड़ों को थोड़ा रिस्पेक्ट देनी है। आज का मैच उन्हें हार जाना है ताकि हम तुमसे 3 गुना लगान लेगा। ओए अच्छा, मेरा एक और दोस्त आ रहा है, मैं उससे भी आपको मिला तो है थोड़ा पेड़ा सा, लेकिन इंशाल्लाह मैं आपको उससे मिलवाऊंगा, पूछूंगा उससे भी कि उसका क्या इसमें ख्याल है। जी है, मेरा एक और दोस्त आ गया, आपको बताया था मैं दिलशाद। ये एडमिन है और एडमिन के पास होती है अथॉरिटीज़, इसके पास होती है चाय, चीनी, पानी, पत्ती, तो सारा कुछ लेके आता है। हम इससे पूछेंगे आज का मैच है तो क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो। ओके, फिर हम जा रहे हैं इंशाल्लाह। उसके अंदर टिकट्स की लाइन में लग रहे हैं तो इंशाल्लाह स्टेडियम में जाके बात होती है। अल्लाह हाफिज़। लो जी, फाइनली हम हदूद में पहुँच गए हैं। ये उमर दिलशाद है, ये उमर दिलशाद नहीं। लो जी, हम पहुंच गए हैं। ये मेरा रग हो गया है, पसीना बड़ा आ रहा था क्योंकि वहाँ पे गर्मी बहुत थी। अभी इंशाल्लाह स्टेडियम में देखिए, मुझे स्टेडियम है तो स्टेडियम तक पहुंच गए। इंशाल्लाह अंदर जाते हैं तो फिर बताते हैं। बहुत एक्साइटेड हूँ मैं और बड़े अरसे बाद मैच देखने आया हूँ। इससे पहले टेस्ट मैच देखा था ऑस्ट्रेलिया के साथ जो था। अंदर जाते तो इंशाल्लाह बताते हैं। पहुँच गया हूँ और ये देखे अच्छा जी, हम पहुंच गए हैं जी स्टेडियम के अंदर। अपना शशका भाई ग्राउंड का ये पहुंच गए हैं और अब मैच स्टार्ट होने वाला है। इंशाल्लाह ऐसे स्टार्ट होता है तो मिलते हैं। और ये मोहम्मद रिजवान प्रैक्टिस करते हुए। वीडियो नहीं बना सकता तो जा यार। इंग्लैंड टीम हाजिर आई। बहुत ज़्यादा क्राउड है यहाँ पे। और ये देखिए ज़रा नज़ारा, सब ने अपनी अपनी लाइट्स ऑन की हुई हैं। बहुत प्यारा नज़ारा, बहुत इंजॉय हो रहा है यहाँ पे। सब लोगों ने अपनी अपनी लाइट्स ऑन की हुई है।
जरा बंदा है ना एला घर वाले ने दही लैन भेजिया तो मैच लेकर आ गया तो इस तरह मैच हमने उनको प्लेट में रख के दे दिया वो हमको ऐसे मारा जैसे आप बताएं आप क्या कमेंट करेंगे पाकिस्तान के बारे में यार वो वाला और इस तरह हमने मैच प्लेट में डाल के उनको दे दिया